Hello, let's start today with a fresh topic, idioms and phrases 1. See, these idioms and phrases are an important part of almost all competitive exams. Fine, but we will try to learn idioms and phrases in a slightly different way. We will try to associate these idioms and phrases with some pictures, with some stories, or with some other context so that you can learn it for a longer time and in an easy way. Let's start with the first one. First one says tea. This picture of tea, as you can see, what comes to your mind when you see the picture of tea? The idiom is all the tea in China. All the tea in China. What does this all the tea in China? China is having a lot of tea, and it is believed that tea came from China. So what if somebody offers you whole tea, whatever tea is available in China, and still if you don't do something, it means you won't do it at any price or at any cost. Example says, I would not give my Activa not for all the tea in China. Matlab ke agar aap mujhe China ki sari chai patti bhi de do, to bhi main apni Activa nahi dunga. To aapko kisi ko kaam karne se mana karna hai, to aap usse kya kehte hain? I'll not do it. Not for all the tea in China means not at any cost. Kisi bhi kimat pe main ye kaam nahi karunga. That is all the tea in China. Remember the picture of this. I'll ask you at the end of the lecture. Next, what does this clock remind you? Clock. Clock se aapko kya yaad aata hai? Clean your clock. Clean your clock. Ab clean your clock ka matlab ye nahi hai ki aapko ghadi saaf karni hai. Nahin. Clean your clock means to knock somebody out. To knock somebody out, किसी की धुनाई करना, पिलाई करना, नहीं, किसी को खुराक देना, खुराक मंत्री बनना. So if you don't get out of my favorite chair, I will have to clean your clock. भाई अगर तुम मेरी कुर्सी से नहीं उठे, तो I will have to clean your clock. अरे किसी या तो आप किसी को ये कहेंगे तेरी पिटाई कर दूंगा, या फिर आप उसको थोड़ा अच्छे से कहिए कि I will clean your clock. मतलब वही है, clean your clock means to beat somebody. Next, shoot the breeze. ब्रीज होता है ठंडी ठंडी लहर चलना, हवा चलना, उसको बोलते हैं ब्रीज. शूट द ब्रीज, शूट द ब्रीज. अब जैसे आप यूनिवर्सिटी में बैठे हैं कैंटीन पे, आपने अपने दोस्त को फोन किया, हाँ भाई आ जा, दोस्त बैठते हैं, वो पूछता है क्या करेंगे, कुछ नहीं, बैठेंगे, बातचीत करेंगे, गपशप मारेंगे, तो उसको हम क्या बोलते हैं, शूट द ब्रीज. फ्री बैठ के गपशप मारना, बातचीत करना इज शूट द ब्रीज. टू हैव अ रिलैक्स्ड कन्वर्सेशन, आराम से बैठ के बातचीत करना, टू हैव अ रिलैक्स्ड कन्वर्सेशन मींस टू शूट द ब्रीज. नेक्स्ट इज throw the book at someone. Throw the book at someone. I must make it clear that we should not take the idioms and phrases as it is given. Generally, the meaning is different. Ab throw the book at someone, isko aap literally translate karenge, to iska matlab hoga to throw book at somebody means kisi ko kitab phek ke marna, lekin ye uska meaning nahi rahega. Throw the book at someone ka matlab hai to punish or to criticize someone severely. किसी को डांट पिलाना या किसी को क्रिटिसाइज करना किसी गलत हरकत के लिए, उसका मतलब है टू थ्रो द बुक एट समवन. एग्जांपल देखिए आप, आफ्टर सेवरल अरेस्ट, कई बार अरेस्ट कर लिया था फॉर ड्रंक ड्राइविंग, दारू पी गाड़ी चला रहा था, फाइनली जज ने आखिरकार थ्रो द बुक एट रेम्बो. तो जज ने आखिरकार उसको क्या किया, पनिश कर दिया. सो थ्रो द बुक एट समवन का मतलब बेटे किसी को पनिश करना, राइट. नेक्स्ट इज बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स. ये कैंडल आपको दिख रही है ना, तो अगर आप एक तरफ से कैंडल को जला रहे हो तो इसका मतलब आप बड़ी मेहनत कर रहे हो, और अगर दोनों तरफ से जला रहे हो तो डबल मेहनत कर रहे हो. दोनों तरफ से कैंडल जला रहे हो तो डबल मेहनत कर रहे हो. टू गेट लिटिल स्लीप और रेस्ट बिकॉज यू आर बिजी अंटिल लेट नाइट एंड गेट अप अर्ली. क्योंकि आप जैसे अब आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप देर रात तक पढ़ते हो और सुबह भी जल्दी उठ जाते हो, बहुत कम रेस्ट लेते हो या बहुत कम स्लीप लेते हो, तो उसको हम बोलते हैं बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स. बर्न द कैंडल एट बोथ. हाँ, आप पूरी रात मूवी देख रहे थे और सुबह भी जल्दी उठ के मूवी देखने लगे, उसको नहीं बोलेंगे बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स, उसको नहीं बोलेंगे. जब कोई प्रोडक्टिव काम के लिए आप मेहनत कर रहे हो इसलिए आप देर रात तक जगते हो और सुबह जल्दी उठ जाते हो, उसको बोलेंगे बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स. नेक्स्ट इज कीप अप विद जोनेसिस. Keep up with Jonesis. ये देखिए, ये Jonesis बना रखा है मैंने, अगर मिलता हो तो. Jonesis किसी आदमी का नाम था. Jonesis किसी आदमी का नाम था. तो ये stories बनी, stories पे based होती है, idioms and phrases, proverbs, etc. Keep up with Jonesis का मतलब है trying to match the lifestyle of one's more affluent. Affluent मतलब होता है rich, अमीर, पैसे वाला. More affluent neighbors or acquaintances.
एक्वेंटेंसेस मतलब होता है जान पहचान के लोग, जिनको आप पहचानते हो उसको एक्वेंटेंसेस बोलते हैं। तो कीप अप विद जोनेसिस का मतलब है कि आपका जो है आपकी गुंजाइश नहीं है, आपकी पॉकेट अलाउ नहीं करती, फिर भी आप एक्स्ट्रा खर्चा करते हो लाइफस्टाइल पे, ठीक है, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि जितने नेबर्स के पास, नेबर के पास पैसा है मेरे पास भी पैसा है, नेबर के पास इतनी बड़ी गाड़ी है मेरे पास भी है, या आपके रिश्तेदार के पास बड़ी गाड़ी है इसलिए आप बड़ी गाड़ी लेते हो, इसलिए नहीं कि आपको जरूरत है। तो ये आप क्या कर रहे हो, कीप अप विद जोनेसिस कर रहे हो, कीप अप विद जोनेसिस कर रहे हो। अभी ब्रांडेड शर्ट पहननी पड़ती है, 2000 रुपए की आती है, यही शर्ट 300 रुपए की भी आती है, लेकिन 2000 की किस लिए पहननी पड़ती है, बिकॉज एवरीबडी इज वेयरिंग दैट, सो वी डोंट वॉन्ट अस टू लेट डाउन, सो वी कीप अप विद जोनेसिस, इवन इफ वी मे नॉट बी एबल टू अफोर्ड इट स्टिल वी कीप अप विद जोनेसिस। एग्जाम्पल देखिए, देयर बाइंग ए न्यू एसयूवी इज जस्ट अनदर अटेम्प्ट टू कीप अप विद जोनेसिस। सो बाइंग ए न्यू एसयूवी, उनको छोटी सी मारुति 800 से भी काम चल सकता है, ऑल्टो से भी काम चल सकता है, लेकिन फिर भी उन्होंने एसयूवी लिया है, क्यों, क्योंकि रिश्तेदारों के पास या नेबर के पास या जान पहचान लोगों के पास, उनके पास बड़ी गाड़ी है तो हम भी बड़ी गाड़ी लेंगे, इसको बोलते हैं कीप अप विद जोनेसिस। अभी देखिए किंड्रेड स्पिरिट, किंड्रेड स्पिरिट, किंड्रेड स्पिरिट का मतलब जैसे ये तीन आदमी है, तीनों के एक जैसे विचार है, एक जैसे विचार है, एक जैसी सोच रखते हैं, तो उनको आपस में हम बोलेंगे किंड्रेड स्पिरिट। कोई भी दो आदमी, तीन आदमी, 10 आदमी, 20 आदमी, 100 आदमी, कितने भी आदमी हो, अगर उन सबके एक जैसे विचार समझ सोच है तो हम उनको आपस में क्या बोलते हैं, किंड्रेड स्पिरिट, या आप इसको ऐसे याद कर लीजिए पर्सन ऑफ द सेम काइंड, पर्सन ऑफ द सेम काइंड, एक ही प्रकार के, एक ही सोच समझ के, एक ही दिमाग के लोग इज किंड्रेड, एन इंडिविजुअल विद द सेम बिलीफ्स, एक जैसे विचार और फीलिंग्स, एक जैसी फीलिंग एज वन सेल्फ। राम एंड आई आर किंड्रेड स्पिरिट, राम एंड आई आर किंड्रेड स्पिरिट, व्हेन इट कम्स टू स्पेंडिंग मनी वी बोथ आर, वी आर बोथ माइजर, राम एंड आई आर किंड्रेड स्पिरिट, राम और मैं दोनों एक जैसे हैं, किंड्रेड स्पिरिट है, क्योंकि हम दोनों ही क्या है, कंजूस है। ये देखिए आईज, आईज से यहां पे इसने बताया लोअर योर साइट्स, लोअर योर साइट्स का क्या मतलब है, लोअर योर साइट्स का मतलब है टू रिड्यूस वन्स गोल्स और एस्पिरेशन, टू रिड्यूस वन्स गोल और एस्पिरेशन, आपका जो मकसद है या जो आपका लक्ष्य है उसको थोड़ा सा कम करना, उसको क्या करना, थोड़ा सा कम करना। एग्जाम्पल देखिए, वंस ही गॉट द जॉब आई हैड अप्लाइड फॉर, आई हैड टू लोअर माई साइट्स, भाई जिस जॉब के लिए मैंने अप्लाई किया था वो किसी और को मिल गया, तो आई हैड टू लोअर माई साइट्स, अपना लक्ष्य मुझे और थोड़ा नीचे करना पड़ा और नीचे वाले पोस्ट के लिए अप्लाई करना पड़ा, उसको हम बोलेंगे लोअर योर साइट्स। नाउ दिस इज गोल पोस्ट, एज यू कैन सी फुटबॉल का गोल पोस्ट लगा है, और क्वेश्चन अंडर डिस्कशन है मूव द गोल पोस्ट। सो मूव द गोल पोस्ट का क्या मीनिंग हो सकता है, गोल पोस्ट क्या होता है, आपका टारगेट होता है जहां आप पहुंचना चाहते हैं, सो मूव द गोल पोस्ट का मतलब बनेगा टू चेंज द रूल्स इन अ सिचुएशन इन अ वे दैट इज नॉट फेयर, दैट इज नॉट फेयर। भाई ये गोल पोस्ट आपने यहां रखा है, बोला यहां तक पहुंचना है, ठीक है, जब आप यहां तक पहुंचने को होते हैं तो उसको और आगे चला देते हैं, और मुश्किल कर दिया, सो मींस आपका जो टारगेट है जो आपको अचीव करना है उसको और मुश्किल मुश्किल करते रहना आगे आगे बढ़ाकर। जैसे एग्जांपल देखिए, माय टीचर जसबीर सिंह सर, जो कि मैं हूं, इज नेवर सेटिस्फाइड, वो कभी सेटिस्फाइड नहीं होते, क्यों, व्हेनेवर आई थिंक आई हैव डन व्हाट ही वांट्स, जब मैं मानूं कि मैंने सर ने जितना बोला था उतना याद कर लिया है, तो वो क्या करते हैं, ही मूव्स द गोल पोस्ट, वो अगला काम देते हैं, चलो मैंने 20 वो इडियम्स बोले थे, अब वो बोलेंगे 40 याद करके आओ, 20 से कोई फायदा नहीं है, जब मैं 40 याद कर लेता हूं तो सर बोलते हैं 100 याद करके आओ, इसको बोलते हैं मूव द गोल पोस्ट। आपके पेरेंट्स भी पहले बोलते हैं बेटा बस फर्स्ट डिविजन ले आ, जब 60% आने लगेंगे बोले नहीं बेटे कम से कम मेरिट तो चाहिए, फिर 80% मांगते हैं, 80 आ जाए बोले नहीं बेटे 80 नहीं 10 CGPA चाहिए। सो ये क्या कर रहे हैं, वो मूव द गोल पोस्ट कर रहे हैं, आपके टारगेट को और डिफिकल्ट कर रहे हैं, उसको बोलते हैं मूव द गोल पोस्ट। नेक्स्ट देखिए, अब नॉट पुल एनी पंचेस, नॉट पुल एनी पंचेस, ये पंच लगा रही है लड़की, नॉट पुल एनी पंचेस का मतलब ऐसा व्यक्ति जो कि किसी भी बात को घुमा फिरा के या शुगर कोटेड या काइंड वर्ड्स में नहीं बोलता, वो डायरेक्ट बोलता है, डायरेक्ट फ्लैट स्पष्ट, राइट, टू स्पीक इन एन ऑनेस्ट वे विदाउट ट्राइंग टू बी काइंड, काइंडली नहीं बोलेगा वो, सीधा बोलेगा, डायरेक्ट बोलेगा। सो ऐसे आदमी के साथ ही नेवर पुल्स एनी पंचेस, आई वुड नॉट लाइक टू गेट इनटू एन आर्गुमेंट विद हिम, सो ऐसे आदमी के साथ मैं आर्गुमेंट में नहीं घुसना चाहूंगी, जो कि या नहीं घुसना चाहूंगा जो कि डायरेक्ट है, ब्लंट है, शार्प है, ठीक है। नेक्स्ट, ब्लू स्काई नॉनसेंस क्या है, नेक्स्ट
ब्लू स्काई नॉनसेंस, ये नीला देख रहा है आपको, ब्लू स्काई नॉनसेंस, ए वेरी फुलिश आउटलुक, चीजों को सोचने का, समझने का, देखने का मूर्खतापूर्ण जो नजरिया है, फुलिश एटीट्यूड है, उसको बोलते हैं ब्लू स्काई नॉनसेंस. क्या बोलते हैं? ब्लू स्काई नॉनसेंस. द बुक शोज वॉट इज टेस्टेबल फिजिक्स एंड वॉट इज ब्लू स्काई नॉनसेंस. बुक ये दिखाती है कि जो लिखा हुआ है उसमें फिजिक्स क्या है और नॉनसेंस क्या है. नेक्स्ट, फ्लाई ऑन द वॉल. देखो ये है बेटे वॉल और इस पे बैठी हुई है फ्लाई. फ्लाई माने मक्खी. फ्लाई का मतलब मक्खी. सो वॉल के ऊपर बैठी है मक्खी, तो ये क्या हो गया? फ्लाई ऑन द वॉल. सो वॉल पे जो मक्खी बैठी है वो मक्खी सब कुछ देख सकती है पर हम मक्खी को नहीं देख सकते. मक्खी सब कुछ देख सकती है लेकिन हम मक्खी को नहीं देख सकते. इसी को आप बोलते हो समवन हु ऑब्जर्व्स अ सिचुएशन विदाउट बीइंग नोटिस्ड. कोई ऐसी सिचुएशन जिसमें एक आदमी यानी कि मैं, जैसे मान लीजिए आप ये देख सकते हैं कि मैं क्या कर रहा हूं लेकिन मैं ये नहीं देख सकता कि आप क्या कर रहे हैं. तो ये किस चीज का एग्जांपल हो गया? फ्लाई ऑन द वॉल. जितने भी सीसीटीवी कैमरास लगे होते हैं वो एग्जांपल्स हैं फ्लाई ऑन द वॉल के. नेक्स्ट इज ग्रेवयार्ड शिफ्ट. नेक्स्ट इज ग्रेवयार्ड शिफ्ट. ग्रेवयार्ड शिफ्ट इज द गोस्ट लाइक आवर ऑफ एम्प्लॉयमेंट ए पीरियड ऑफ लेट एट नाइट. गोस्ट लाइक आवर का मतलब होता है रात की ड्यूटी, जिसको हम कोलोकुल भाषा में, बोलचाल की भाषा में, आम भाषा में नाइट ड्यूटी बोल देते हैं. वो एक्चुअली करेक्ट वर्ड उसका क्या है? ग्रेवयार्ड शिफ्ट. ग्रेवयार्ड इसको बोलते हैं, ये जहां पे कब्र वगैरह होती है, ग्रेवयार्ड, इसको ग्रेवयार्ड बोलते हैं. पिक्चर बना रखी है ये ग्रेवयार्ड है. सो ग्रेवयार्ड शिफ्ट मीन्स नाइट ड्यूटी जिसको हम बोलते हैं. आई एम वर्किंग द ग्रेवयार्ड शिफ्ट दिस वीक. इस हफ्ते हमारी कौन सी ड्यूटी है? ग्रेवयार्ड शिफ्ट की ड्यूटी है. किस चीज की ड्यूटी है? ग्रेवयार्ड शिफ्ट की. ये देखिए कफ. कफ से कुछ आपको शायद याद आए. ऑफ द कफ. कफ ऑफ द कफ है अंडर डिस्कशन. सो ऑफ द कफ का क्या मतलब होता है? स्पॉन्टेनियस रिमार्क्स. तुरंत ऐसे डायरेक्ट आपने बोल दिया बिना कुछ सोचे समझे, बिना कोई रिसर्च किए, बिना कोई उसकी जानकारी इकट्ठा किए, सीधे बोल दिया विदाउट एनी प्रिपरेशन. जनरली एग्जाम्पल दिया मैंने, सम पॉलिटिशियंस ऑफन मेक रिमार्क्स ऑफ द कफ. वो सीधे बयान देते, किसी ने मीडिया वाले ने पूछ लिया हाँ जी आपकी क्या राय है, मेरी ये राय है, बिना किसी प्रिपरेशन के बोल देते हैं. लड़के हैं गलती हो जाती है, बोल दिया, फिर बाद में उसका स्पष्टीकरण देते फिरते हैं, मेरा ये मतलब नहीं था, मैं ये कहना चाहता था, मेरा मीडिया ने पूरा बयान नहीं दिखाया. सो ये इस टाइप के रिमार्क्स जो स्पॉन्टेनियस रिमार्क्स होते हैं बिना कुछ सोचे समझे विदाउट प्रिपरेशन, वो सारे क्या होते हैं? ऑफ द कफ रिमार्क्स होते हैं. क्या होते हैं? ऑफ द कफ रिमार्क्स. देन वी हैव हिट द सीलिंग और रूफ. ये सीलिंग दिखाई है, हिट द सीलिंग और रूफ. हिंदी में ही बोलते हैं हम, क्यों छत के अंदर से निकलने को हो रहा है, क्या समस्या है, शांत रहे. टू गेट वेरी एंग्री एंड फ्लाई इन टू रेज. बहुत ज्यादा गुस्से में आना, टू गेट वेरी एंग्री एंड फ्लाई इन टू रेज इज हिट द सीलिंग और रूफ. मोना हिट द रूफ व्हेन शी फाउंड आउट समवन ड्रोव हर कार विदाउट हर परमिशन. उसकी परमिशन के बिना अगर कोई उसकी कार ले गया तो जाहिर है उसको गुस्सा आएगा. चलो एक बार देखते हैं, ये पिछले 1 to 16 दोबारा रिवाइज करते हैं स्टार्टिंग से. लेट्स सी. फर्स्ट हमने क्या किया था, अगर अच्छे से याद हो आपको, फर्स्ट वन वाज आई गेस ऑल द टी इन चाइना. क्या था? ऑल द टी. क्विकली हम रिवाइज करेंगे. ऑल द टी इन चाइना. ऑल द टी इन चाइना का क्या मतलब है? नॉट एट एनी प्राइस. किसी भी कीमत पे मैं ये काम नहीं करूंगा. नॉट फॉर ऑल द टी इन चाइना. नेक्स्ट क्या बोला है? क्लीन योर क्लॉक. नेक्स्ट का मतलब क्लीन योर क्लॉक. क्लीन योर क्लॉक मतलब किसी अच्छे से धुनाई करना, पिटाई करना. ठीक है, तो नेक्स्ट टाइम किसी की पिटाई करनी हो तो उसको ये मत बोलना कि मैं तुम्हें मारूंगा ना. आई विल क्लीन योर क्लॉक. फिर क्या था? शूट द ब्रीज. शूट द ब्रीज का मतलब है टू हैव अ रिलैक्स्ड कन्वर्सेशन. आराम से बैठ के किसी के साथ शांति से बातचीत करना, शूट द ब्रीज. फिर था थ्रो द बुक एट समवन. थ्रो द बुक एट समवन का मतलब है किसी को क्रिटिसाइज करना, किसी की निंदा करना या किसी को पनिश करना. टू बर्न द कैंडल एट बोथ एंड्स. कैंडल को दोनों तरफ से जलाएंगे, इसके अलावा बहुत मेहनत कर रहे हैं, दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं. फिर था कीप अप विद जोनेसिस. कीप अप विद जोनेसिस का मतलब है कि आप, हो सकता है वो अफोर्ड नहीं कर सकें, फिर भी आप अपना लाइफस्टाइल हाई रखते हैं सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके दोस्त, रिश्तेदार, जान पहचान वाले उनका हाई है, उनसे मैच करने के लिए उसको बोलते हैं कीप अप विद जोनेसिस. देन वी हैव किंड्रेड स्पिरिट. किंड्रेड स्पिरिट मीन्स पीपल ऑफ द सेम काइंड, एक जैसी सोच वाले लोग. नेक्स्ट बोलता है लोअर योर आईज, मीन्स अपना जो भी गोल है, एस्पिरेशन है, उसको थोड़ा कम करना, इज लोअर योर आईज. देन वी हैव गोल पोस्ट है ये, मूव द गोल पोस्ट. मूव द गोल पोस्ट मीन्स आपका जो टारगेट है, लक्ष्य है, उसको और डिफिकल्ट करना.
फिर है नॉट पुल एनी